हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं रमेश आदित्य और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल मोबाइल ट्रिक्स। है फ्रेंड्स, अपने नाम का रिंगटोन बनाने के लिए सिंपल सा आपको कुछ नहीं करना है, एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। ठीक है, मैं एप्लीकेशन ओपन करके दिखा देता हूँ। इसका नाम मैं वीडियो को लास्ट टाइम बताऊँगा। तो यहाँ पर बता देता हूँ, माई नेम इज़ रिंगटोन मेकर। इसका अब ये वर्क कैसे करता है ये भी बता देता हूँ मैं आपको। तो सिंपल से यहाँ पर माई नेम रिंगटोन पर जाना है। ठीक है, जाने के बाद यहाँ आपको क्रिएट न्यू यहाँ पर मिल जाएगा ऑप्शन। यहाँ से आप कोई भी मतलब वॉइस वाला या ये टेस्ट वाला दोनों हैं। यहाँ पर से आप जो भी टाइप करेंगे उसका वो साउंड में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर से आप अपने हिसाब से बोल भी सकते हैं, उस हिसाब से आपका रिंगटोन बन जाएगा। ठीक है, तो हम आपको नाम वाला बता देते हैं जो कि आपको टाइप करना है सिर्फ, और आपका रिंगटोन रेडी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर टेक लीजिए। यहाँ पर आपको सिर्फ इंटर नेम बोल रहा है, मतलब आपको नाम डालना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ रमेश, RMESH। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो सबसे फर्स्ट वाला ऑप्शन देख लीजिए है लिखा है। यदि आप यहाँ से एड प्रीफिक्स में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर और मतलब जैसे कि आप डॉक्टर है या फिर मतलब ये जो है ना, उसको हाय, मिस्टर, मिस, डॉक्टर, डियर, ये सब में मतलब अपने हिसाब से आप रख सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसे मिस्टर रख देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आपका नाम डालना, फिर यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हैं कि आपका रिंगटोन जो बनेगा तो उसमें आप वो क्या बोलने वाला है। जैसे कि यूर फोन इज रनिंग प्लीज़, है ना, तो यहाँ पर प्लीज़ आंसर द फोन, या फिर तीसरा है यूर फोन इज रनिंग, या फिर प्लीज़ पिकअप द फोन। इसमें से आप कोई भी मतलब जो भी चॉइस करेंगे उस हिसाब से वहीं बोलेगा और बजेगा। ठीक है, तो मैं प्लीज़ पिकअप द कॉल लग देता हूँ। ठीक है, ये प्लीज़ पिकअप द कॉल हो गया। फिर वॉल्यूम यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पर बैकग्राउंड में अगर बैकग्राउंड म्यूजिक डालना चाहते हैं तो यहाँ पर बैकग्राउंड है, जैसे कि आपके साउंड रिंगटोन के पीछे जो साउंड चलेगा ना वो वाला, ये देख लीजिए, अपने हिसाब से आप डाल सकते हैं। ठीक है, कोई भी, तो मैं इसे अभी नॉन ही रहने देता हूँ। यहाँ पर बैकग्राउंड म्यूजिक का वॉल्यूम आप बढ़ा सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ से स्पीच रेट, जैसे कि जो बोलेगा कि मिस्टर रमेश प्लीज़ पिकअप द फोन, इस टाइप से बोलेगा तो यहाँ पर उसका साउंड आवाज़ जो है ना, स्पीड कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर उसको मतलब उसको आवाज़ जो है ना चेंज कर सकते हो, जैसे कि पतला, मोटा, है इस तरह से यहाँ से। तो हम इसको सेम रहने देते हैं। मैं आपको यहाँ पर सॉन्ग ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स एक चीज़ है, जैसे कि आप मेल, जैसे कि पुरुष वाला जो आवाज़ होता है ना, उसमें आप रखना चाहते हैं तो इस मेल में आप क्लिक कर देना है। और जैसे कि लड़की वाला जो साउंड होता है ना, उसमें आपको रखना है। तो ये फीमेल वाला में, तो मैं लड़की वाला में रख रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आपको प्ले करके चला कर दिखा देता हूँ मैं। एक मिनट। तो फ्रेंड्स, इस तरह से यदि आप यहाँ पर बैकग्राउंड अपना लगाना चाहते हैं, बैकग्राउंड मेरी जैसे कि मैं आपको लगा कर दिखा दे रहा हूँ। ठीक है, ये वाला, तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर इसका थोड़ा वॉल्यूम कम कर देता हूँ, जो बैकग्राउंड सॉन्ग है, म्यूजिक है उसका। ये इस तरह से इसका आपका रिंगटोन बजेगा। ठीक है, अभी छोटा सा यहाँ पर छोटा सा दिखा रहा है, लेकिन वो जैसे कि आप जब तक आप मोबाइल पे आपका रिंग जाते रहेगा ना, तो वो जैसे तैसे चलता रहेगा। ठीक है, अभी एक ही बार आपको दिखा रहा है कि एक बार बज रहा है, ऐसा बोल रहे होंगे ना, तो ऐसा कुछ नहीं है, वो बार बार रिपीट करेगा। ठीक है, तो इस तरह से आप अपना नाम का रिंगटोन आप सिंपल से बना सकते हो। ठीक है, और फ्रेंड्स, और कुछ यहाँ पर समझ में नहीं, उसके पहले आपको एक चीज़ और बता देता हूँ। आपको ये प्ले स्टोर पर मिलेगा ऐप्स, इसका नाम है माई नेम रिंगटोन मेकर। ठीक है, तो ऐप्स कुछ इस तरह से रहेगा, देख लीजिए, यहाँ पर नीले रंग का है, माई नेम रिंगटोन मेकर। ठीक है, तो इसको आप प्ले स्टोर में डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर में डाउनलोड करने के सिंपल से आपको यहाँ पर देख लीजिए, माई नेम
माय नेम रिंगटोन मेकर, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर आपका देख लीजिए, यहाँ पर वहीं ओपन है, ऐप से ओपन हो रहा है। यहाँ पर आपको डाउनलोड कर लेना है। मैं डाउनलोड कर चुका इसलिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से डाउनलोड करके आपको सिंपल सा पहले उस जैसे कि आपका ये एप्लीकेशन है, डाउनलोड करने के बाद आ जाएगा जब आपके मोबाइल में, तो आपको सिंपल से उस पर क्लिक किए रहना है। क्लिक किए रहना, फिर ऐप्स इन्फॉर्मेशन में जाना है। ऐप्स इन्फॉर्मेशन में जाने के बाद यहाँ पर जो परमिशन है ना, परमिशन तीनों को अलाउ कर देना, ठीक है। आपका बंद रह गई इस तरीके से, तो इसको तीनों को चालू कर देना, ठीक है। चालू करने के बाद आपका काम हो गया, फिर आप उससे स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आप आज की वीडियो कैसा लगा। तो थैंक यू वेरी मच फ्रेंड, थैंक फॉर वॉचिंग।